ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین اصلاح معاشرہ کے اہم اور بنیادی اصول کا بیان چل رہا تھا اور یہ وہ بنیادی اور اہم اصول ہیں کہ جو اصول آج ہر فرد کی اور ہر گھر کی اور ہر محلے اور معاشرے کی ضرورت ہے ان اصولوں میں سے پہلا اصول ہم نے بیان کیا تھا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم کی بالادستی ہو زندگی کے تمام معاملات میں اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم سب سے اوپر رکھا جائے اس کے بعد والدین کے حقوق ہیں اور والدین کے پانچ حقوق قرآن کی روشنی میں ان آیات مقدسہ کی روشنی میں آپ کے سامنے گزشتہ سے گزشتہ جمعہ ہم بیان کر چکے آج کی نشست میں والدین کی فرما برداری کے دنیا کے فوائد کیا ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ تعالی وسلم جو مبارک دین لے کر آئے ہیں اس دین میں ہمارے لیے دنیا کے نفع بھی ہیں اور آخرت کے نفع بھی ہیں پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالی وسلم نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے دنیا میں کیا نفع بتائے ہیں اور نافرمانی کے دنیا کے کیا نقصان ہیں آج کی نشست میں ہم دنیا کے نفع پر بات کریں گے دنیا میں کیا کچھ ملتا ہے اور آئندہ نشست میں اس پر بات ہوگی کہ ماں باپ کی نافرمانی کے دنیاوی کیا نقصان ہے تو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں برکت ہو اور جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی عمر میں برکت ہو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے رزق میں برکت عمر میں برکت کے لیے اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے صلہ رحمی قرابت دار اعزاء اقرباء قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کو صلہ رحمی کہا جاتا ہے اور قرابت داروں میں سب سے قریب ترین رشتہ ماں باپ کا ہے اور ماں باپ کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کی وجہ سے دنیا کے یہ دو فائدے اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے نمبر ایک رزق میں وسعت اور برکت رزق میں وسعت اور برکت کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ
कम आमदनी के जरिए से उसकी जरूरियात पूरी कर देगा और कम पैसे के जरिए से उसके तमाम के तमाम मामलात अल्लाह तबारक ताला बसहूलत हल कर देगा। मुश्किलात का हल तो अल्लाह के पास है। यकीनन आप जानते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि माल और दौलत तो खूब है लेकिन माल दौलत होने के बावजूद भी फकीर है, फक्र की जिंदगी है, तंगी और तंगदस्ती की जिंदगी। माल में बरकत नहीं है, खैर नहीं है, खूब माल आता है लेकिन पता ही नहीं कहाँ सर्फ हो जाता है। लेकिन कुछ ऐसे हैं कि जिनके मालों में अल्लाह ने ऐसी बरकत रखी होती है कि उनकी जरूरियात कम से कम होती हैं, हवाइज कम से कम होती हैं और अल्लाह तबारक ताला कम आमदनी से उनकी जरूरियात को पूरा कर देता है। तो सुलह रहमी और ख़ास तौर पर माँ बाप के साथ हुस्न सलूक का ये लाजमी नतीजा दुनिया का है कि अल्लाह तबारक ताला रिज्क में वसअत अता करता है। और फिर माँ बाप की नाफरमानी का भी लाजमी नतीजा है कि रिज्क की तंगी में मुबतला कर दिया जाता है। और दूसरा फायदा जो हदीस में बतलाया वो ये है कि उसकी उम्र में बरकत होगी। उम्र में बरकत होने का माना यह है कि थोड़े जमाने में ज्यादा से ज्यादा वो आमाल कर लेगा, इसलिए कि आमाल की तौफीक भी अल्लाह ही देता है। एक आदमी की जिंदगी 50 साल की है और 50 साल जिंदगी में वो इतने नेक आमाल कर जाए कि आम आदमी ने 100 साल की जिंदगी में वो नेक आमाल किए जो इसने 50 साल की जिंदगी में कर ली। इसकी नमाजें, इसकी तिलावत, इसकी तहज्जुद, इसका जिक्र, इसके अज़कार और इसकी सिला रहमी, क़राबतदारों के साथ हुस्न सलूक, गोया कि इसने मुख्तसर वक्त में बहुत कसीर और ज्यादा से ज्यादा आमाल कर ली। और ये बात भी ज़हन नशीन फरमा लीजिए कि ज्यादा से ज्यादा आमाल सिर्फ कसरत ही मकसूद नहीं है आमाल में, बल्कि आमाल में हुसन मतलूब है। ये तो आप भी यकीन कीजिए और आप इस बात को जानते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी में अगर हम नमाजों को देखें तो नमाजें प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तादाद के एतबार से हमारे बहुत सारे लोगों से कम होंगी जिनकी उम्र बहुत तवील तवील है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रोजे रमजानों के रखे होंगे, 9 मरतबा रमजान आपकी जिंदगी में आया रोजा फर्ज होने के बाद। और यहां यकीनन इतने लोग हैं कि जिसने 60 साल रोजे रखे, 70 साल जिसने जिंदगी में रोजे रखे, लेकिन प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सिर्फ एक रोजा पूरी उम्मत के रोजों पर भारी है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक नमाज, सिर्फ एक नमाज नहीं बल्कि एक सजदा पूरी उम्मत की पूरी नमाजों पर वो भारी और फौकियत रखता है। तो इस तरह से जिस आदमी की उम्र में अल्लाह बरकत देता है उसके आमाल इस तरह से अल्लाह पाक वजनी और ताकतवर बना देता है कि एक तो मुख्तसर वक्त में ज्यादा आमाल कर लेता है और उन आमाल के अंदर जान और ताकत भी होती है कि इसके दो चार अमल दूसरे आदमी के हजारों आमाल के बराबर कहिए या इसके दो चार आमाल उनके हजारों आमाल से ऊपर होंगे, वजनी होंगे, ताकत वाले होंगे। ये किस वजह से? ये मां बाप के साथ हुस्न सलूक की वजह से ये तोहफा मिलता है। तीसरी हदीस आपके सामने अर्ज करता हूं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा अपने आप को मैं जन्नत में देख रहा हूं और जन्नत में जब मैं चल रहा हूं तो मेरे आगे आगे किसी के चलने की आवाज आ रही है और सिर्फ चलने की नहीं बल्कि कुरान के पढ़ने की आवाज आ रही है, जन्नत में कुरान के पढ़ने की आवाज आ रही। तो मैंने फरिश्ते से पूछा कि ये कौन है, किसके कुरान के पढ़ने की आवाज जन्नत में मुझे आगे आगे सुनाई दी जा रही है? तो फरिश्ते ने बताया ये हारिसा बिन नुमान है, इनकी तिलावत की आवाज, वो जमीन पर तिलावत करते हैं और उनकी तिलावत की आवाज अल्लाह तबारक तआला आसमानों पर सुनवाता है।
आप इस्लाम ने ये बात कहकर इरशाद फरमाया, कज़ालिकुमुल बिर कज़ालिकुमुल बिर कज़ालिकुमुल बिर, नेकी ऐसी होनी चाहिए, नेकी ऐसी होनी चाहिए, नेकी ऐसी होनी चाहिए। और फिर आपने इरशाद फरमाया, अच्छा हजरत हारिसा की क्या नेकी थी, काना बिर्रन वे उम्मी, अपनी माँ बाप माँ के साथ बहुत अच्छा सलूक करने वाले थे, माँ के बड़े मुती और फरमा बरदार थे। तो माँ की इताअत और फरमाबरदारी की वजह से क्या अजर मिला कि जन्नत में इनके कुरान के पढ़ने की आवाज़ आ रही। जब जन्नत में इनके कुरान के पढ़ने की आवाज़ आ रही है तो तयशुदा बात है कि अल्लाह तबारक ताला ने उनके लिए जन्नत को लाजिम और वाजिब कर दिया। किस बुनियाद पर? माँ के साथ नेकी की वजह से। एक शख्स आया, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल, अजनब तो जम्बन, मैंने गुनाह कर लिया, फहल्ली मिन तौबतिन, क्या कोई तोबा की गुंजाइश है? आपने इरशाद फरमाया, हल्लक मिन उम्मन हल्लक उम्मन, क्या आपकी वालिदा जिंदा है? उन्होंने कहा नहीं अल्लाह के रसूल, वालिदा का तो इंतकाल हो गया। फिर आपने पूछा, हल्लक मिन खालतिन, आपकी कोई खाला जिंदा है? उन्होंने कहा जी अल्लाह के रसूल, खाला तो जिंदा है। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फबिरहा, अगर खाला जिंदा है तो जाओ जाके खाला के साथ नेकी करो, इस नेकी के बदले में अल्लाह तुम्हारा गुनाह माफ कर देगा। तो पता ये चला कि माँ बाप के साथ बिर और नेकी, और खास तौर पर माँ के साथ हुस्ने सुलूक और नेकी की वजह से क्या होता है, गुनाह आदमी के माफ हो जाते। कितना बड़ा रुतबा है इस खिदमत पर आदमी के गुनाह माफ। तो पता ये चला कि माँ अगर नहीं है तो खाला के साथ हुस्ने सुलूक कर पर भी ये इज्जत मिलती है। आज खराबतदारियों का कौन ख्याल रखता है, जबकि खाला के साथ हुस्ने सुलूक करना माँ के साथ हुस्ने सुलूक करना है, अपने चचा और ताया के साथ हुस्ने सुलूक करना बाप के साथ हुस्ने सुलूक करने की तरह है। मेरा अजीज दोस्त और बुजुर्गों, जरूरत इस बात की है कि हम माशरे में इन चीजों को रिवाज दें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इन हिदायात पर अमल करें। मैं अर्ज कर रहा हूं, आखिरत के फायदे तो हैं ही हैं, दुनिया के फायदे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला रहे। इसी तरह से एक वाकया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाया है, बुखारी शरीफ की रिवायत है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन अशखास गुज़िश्ता कौमों में से थे और वो कहीं सफर में थे और दौरान सफर बारिश होना शुरू हो गई, तो उन्होंने बारिश से बचाव के लिए किसी गार का सहारा लिया और किसी गार के अंदर थोड़ा सा वक्त गुजारने के लिए अंदर दाखिल हुए। जब उस गार में दाखिल हुए तो बारिश के मौसम की वजह से, बारिश की वजह से ऊपर से एक चट्टान आई और वो गार के मुंह के सामने आकर जम कर बैठ गई और गार का मुंह मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। अब वहां कौन फरियाद सुने, सवाए अल्लाह के कौन फरियाद सुनेगा? गार बिल्कुल बंद हो गई और है भी पूरी चट्टान कि ये तीन अफराद अगर जोर भी दें और धिक्का भी दें तो उसको ना हटा सके। अब तीनों ने कहा कि अब हम अल्लाह को पुकारते हैं और हर एक की जिंदगी में जो नेक अमल है उस नेक अमल के जरिए से अल्लाह से दुआ करो, उस नेक अमल के जरिए से अल्लाह से दुआ करो। तो हर एक ने अपना अमल पेश किया। एक ने नेक अमल ये पेश किया कि अल्लाह, मैंने एक नेकी सिर्फ तेरी रजा के लिए की है, वो ये नेकी थी कि मेरी एक चचाजाद लड़की थी और मुझे उससे मोहब्बत हो गई और उसको मैंने गुनाह की दावत दी, और गुनाह की जब दावत दी तो उसने मुझसे मुतालबा किया 100 दीनार का, तो मैंने मजदूरी करके वो दीनार पैदा किए और जब गुनाह के इरादे से मैं उसके करीब गया तो उसने कहा इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डर और उस मोहर को बगैर उसके हक के मत खोलना, यानी हक तो निकाह है। तो उसके लफ्ज़ इत्तकिल्लाह, उसने जब मुझे कहा अल्लाह का डर इख्तियार कर, तो मैं अल्लाह तेरे खौफ की वजह से फौरी भी छेड़ गया,
अल्लाह ये अमल सिर्फ तेरी रजा के लिए किया था, हमें इस मुश्किल से निकाल दे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चट्टान थोड़ी सी सरक कर नीचे हुई, इतनी हुई कि आसमान नजर आने लगा। दूसरे ने अपना अमल पेश किया, अल्लाह मैं बाहर निकलता था अपनी बकरियां चराने के लिए, और शाम को जब वापस आता तो बकरियों का दूध निकाल कर मैं अपने माँ बाप की खिदमत में पेश किया करता था, और माँ बाप के पी लेने के बाद फिर मैं अपने बच्चों को पिलाता था। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि मुझे ताखीर हो गई और मैं आया तो मेरे माँ बाप भूखे ही सो चुके थे। मैंने बकरियों का दूध निकाला और दूध निकाल कर मैं माँ बाप के सरहाने पे खड़ा हो गया, प्याला लेकर खड़ा रहा। बच्चों को मैंने नहीं पिलाया और बच्चे भूख से चीखों पुकार भी करते रहे, लेकिन मैंने न तो माँ बाप को जगाया और न वहां से हटा, खड़ा ही रहा। जगाया इसलिए नहीं कि कहीं नींद न खराब हो जाए, खड़ा इसलिए रहा कि जैसे जागे तो ऐसा ना हो कि उन्हें भूख हो और तलब हो। तो सारी रात में सुबह तक वहां प्याला लेकर खड़ा रहा माँ बाप के सरहाने पर, अल्लाह ये अमल सिर्फ तेरी रजा के लिए किया था, अल्लाह इस अमल की बरकत से हमें इस मुसीबत से निजात दिला। अल्लाह अकबर। तो वो चट्टान और नीचे हो गई, लेकिन अभी इतनी नहीं थी कि जिससे आदमी बाहर निकल सके। तीसरे ने अपना अमल पेश किया, उसने कहा अल्लाह के ऐ अल्लाह, मैंने एक मजदूर को मजदूरी पर रखा था और मजदूरी तय हो गई थी, शाम को जब मैंने उसको उजरत दी काम करने के बाद तो उसने अपनी उजरत को कम समझा और उसने नाराज होकर चला गया और उजरत नहीं ली। मैंने उसकी उजरत को संभाल कर रखा और उसको मैंने तिजारत में लगाया, और तिजारत में लगाया तो बहुत सारे जानवर मैंने फिर खरीदे उसी माल से और पैसे से, उसकी मजदूरी से, और बकरियों के रेवड़, गाय के रेवड़ मेरे पास जमा हो गए। एक अरसे के बाद वो मेरे पास आया और आकर कहने लगा, अल्लाह के बंदे, अल्लाह से डर और मुझे मेरा हक दो। मैंने उसको वादी की तरफ इशारा किया कि वादी के अंदर जितने भी जानवर चर रहे हैं ये सारे तुम्हारे हैं, तुम ले जाओ। उसने कहा मुझसे मजाक न करो, मुझे मेरा हक दो। जब उसने बार बार पूछा तो मैंने कहा भाई, तेरी मजदूरी को मैंने तिजारत में लगाया था और उस तिजारत की बरकत से ये जो कुछ माल और मता हासिल हुआ है, ये जानवर, ये उसी की उसी उजरत का माल है और उसी से ये मैंने हासिल किए थे, लिहाजा ये सारा का सारा तेरे लिए है। चुनाचे वो लेके चला गया और कहा, ऐ अल्लाह, अगर ये अमल मैंने सिर्फ खालिस तेरी रजा के लिए किया था तो इस अमल की बरकत से हमें इस मुसीबत से निजात दिला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो चट्टान वहां से नीचे लुढ़क गई और गार का दहाना और मुंह बिल्कुल खुल गया और तीनों सलामती से बाहर आ गए। तो पता ये चला कि माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक की वजह से दुनिया की मुश्किलात, फंसी हुई परेशानियों से, मुश्किलात से आदमी आजाद होता है। मजदूर के साथ हुस्ने सलूक करने की बुनियाद पर दुनिया के गम और परेशानियों और मसाइब से खुलासी के रास्ते पैदा होते हैं, और बेहयाई से रुकने पर, अल्लाह के डर और खौफ की वजह से कोई आदमी बेहयाई से रुक जाता है तो ये तीन ऐसे आमाल हैं कि इन आमाल की बदौलत अल्लाह तबारक ताला दुनिया की मुश्किलात से आदमी को निकालता है। तो बताओ, ये सब के सब वो आमाल कि जो दुनिया के अंदर बंदे को अजर मिल रहा है, माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक का, बेहयाई से बचने का और मजदूर की उजरत पूरी पूरी देने का ये अजर मिल रहा है कि दुनिया की मसाइब से इंसान को खुलासी मिलती है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा इरशाद फरमाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने माँ बाप की जानिब मोहब्बत भरी नजर से देखता है उसको अल्लाह तबारक ताला एक मकबूल हज का सवाब अता करता है। हज कबूल है उसका, मकबूल हज का। आप अंदाजा कीजिए, जैसे हदीस में आता है कि कितने लोग ऐसे होंगे जो हज करेंगे लेकिन हज बहुत कम लोगों का कबूल होगा। नमूद व नमाइश और रियाकारी की वजह से, रियाकारी को हासिल करने के लिए, अपना माशरे में मकाम बढ़ाने के लिए, अपने आप को मालदार और पैसे वाला और नेक जाहिर करने के लिए लोग हज करेंगे, ऐसों के हजों को कबूल नहीं किया जाएगा।
लेकिन यहां मां बाप की जियारत पर सिर्फ देखने पर हाल चाल न पूछे, सिर्फ देखे, उस देखने पर हज मकबूल का सवाब मिलता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा, अल्लाह के रसूल अगर रोज़ाना दो मरतबा देखे तो दो का सवाब मिलेगा, तीन बार देखे तो तीन का सवाब मिलेगा, कहा अगर सौ बार देखे तो, कहा अल्लाह तबारक ताला गनी है, सौ का सवाब अता करेगा। तो बताओ ये सवाब आज बंदा नहीं हासिल कर सकता। अल्लाह तबारक ताला ने जिनको ये दौलत नवाजी हुई है और वालिदैन मुकर्रमैन हयात हों तो उनकी जियारत करके ये सवाब तो हासिल किया जा सकता है। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह जलीलुल कदर ताबई हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना पाया, ये यमन के रहने वाले थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाने में आप अलैहिस्सलाम की जियारत के लिए मदीना तय्यबा तशरीफ नहीं ला सके, किस वजह से, मां की खिदमत में मशगूल थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा से कहा, हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को खिताब करके कहा कि उमर आप मुमकिन है एक शख्स को पाओ और वो यमन से आएगा और उवैस बिन आमिर उसका नाम है और कबीले कर्न से उसका ताल्लुक है और कर्न की शाख मुराद से उसका ताल्लुक है और वो अपनी माँ का बड़ा फर्माबरदार है और वो मुस्तजाब दावात है, उसकी दुआ कबूल होती है। उमर अगर आपने उसे पा लिया तो उससे तुम दुआओं की दरख्वास्त करना, वो आपके लिए बख्शिश और मगफरत की दुआ करेगा। अल्लाह अकबर, किसको हुक्म दे रहे? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला। उमर रजी अल्लाह ताला अनु वो सहाबी रसूल हैं कि जिनकी ताईद में उनकी राय में अल्लाह का कुरान उतरा है और मुसलमानों के दूसरे खलीफा प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जलील कदर सहाबी आ हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस मजलिस में नाम तज़किरा करते लेते, आप अपने साथ अबू बकर और उमर रजी अल्लाहु ताला अन्हुमा को जोड़ते थे। कभी कभी आप फरमाते, मैं गया अबू बकर गए उमर गए, मैं आया अबू बकर आए उमर आए। सहाबा कहते हैं इस तरह से आप ये तीनों नाम एक साथ लेते थे कि हमें यकीन हो गया कि आप अलैहिस्सलाम के जाने के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वो पहले खलीफा होंगे और दूसरे खलीफा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु होंगे। इस तरह से कसरत से आप ये जुमले इरशाद फरमाते। फिर एक जमाना आया, हज का मौका आया तो यमन से जितने भी कबाइल आते थे हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को सख्त जस्तजू थी, तलाश थी और हर आने वाले कबीले से मालूमात लेते कि तुम यमन से आए हो। हाँ यमन से आए। अच्छा उवैस को जानते हो? कोई कहते हम जानते हैं, कोई कहते नहीं जानते। बिल आखिर एक मरतबा मौका आ गया कि हजरत उवैस भी उस मजमे में मौजूद थे तो लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन वो तो आए हुए। तो हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु आज खुद उनके पास तशरीफ ले गए। बाज रवायत में यूं आता है कि एक वादी के अंदर वहां ऊंट चरा रहे थे और नमाज पढ़ रहे थे और करीब जाकर इन्होंने इंतजार किया, जब वो सलाम फेरा नमाज से फारिग हुए तो फिर कहा कि आप मेरे लिए बख्शिश और मगफरत की दुआ कीजिए। उन्होंने कहा मैं कैसे आपके लिए दुआ करूं? लोगों ने बताया ये अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। फिर उवैस कहने लगे आपका इतना बुलंद मकाम, आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत फरमाई, देखा मैं आपके लिए क्या दुआ करूं? तो फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वो हदीस हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सुनाई है कि मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये वसीयत की थी कि कर्न का एक आदमी यमन का रहने वाला उवैस बिन आमिर जिसका नाम होगा वो आपके पास आए या आप उसे पाए तो उससे अपने लिए बख्शिश और मगफरत की दुआ कराना, इसलिए मैं आपसे दुआ करा रहा हूं। और पूछा आपकी वालदा जिंदा है? कहां, वालदा अभी भी जिंदा है, हयात है।
तो ये किस बुनियाद पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मुस्तजाब दावात करार दिया कि इनकी दुआ कबूल होती है? किस वजह से? इसलिए कि ये मां के फरमा बरदार है, मां के साथ हुस्ने सुलूक की वजह से ये इज्जत अल्लाह पाक ने अता फरमाई है कि वो मुस्तजाब दावात और उनकी दुआएं कबूल हो रही। और फिर रिवायात में आता है कि जैसे जैसे पता चलता गया इस हदीस का लोगों को कि उवैस करनी के मुतालिक ये कहा गया कि वो मुस्तजाब दावात हैं और उनकी दुआएं कबूल होती हैं, तो लोग कसरत से उनकी तरफ रुख करने लगे और उन्होंने फिर अपने आप को छुपा लिया, बिल्कुल गुमनाम हो गए। जलील कदर ताबईन में उनका नाम आता है, यानी ताबईन में सबसे बुलंद तरीन मकाम है वो उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह। किस बुनियाद पर? मां के साथ नेकी, मां के साथ हुस्ने सुलूक। एक हदीस में आता है रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि जो आदमी यह चाहता हो कि उसकी रिज्क में वसात हो और उसकी उम्र में बरकत हो, और तीसरा जुमला, यह हदीस तो पहले भी बयान कर चुका हूं, तीसरा जुमला वो ये चाहता हो कि बुरी मौत से वो बच जाए, यानी खात्मा ईमान पर हो जाए, खात्मा ईमान पर हो जाए, नेकी करते हुए इसकी मौत आए, अच्छा खात्मा हो जाए, मरते वक्त कलिमे तैयबा नसीब हो जाए, तो उस शख्स को चाहिए कि वो अपने मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक करे। तो पता ये चला कि मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक की वजह से खात्मा ईमान पर होता है, मरते वक्त कलमा तैयबा की सआदत नसीब होती है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जिसका आखिरी कलिमा जबान से निकलने वाला ला इलाहा इल्लल्लाह हुआ वो जन्नत में चला जाएगा। और तलकीन का हमें हुक्म है, एक इजाफी बात अर्ज करता हूं कि जिस शख्स के मुतालिक आपको अंदाजा हो गया है कि अब इसके इंतकाल का वक्त आ चुका है और इसके आखिरी लम्हात हैं, तो उसे कलमे की तलकीन की जाती है। तलकीन का माना यह नहीं होता कि आप उससे यह कहेंगे कि आप कलमा पढ़ो, ये नहीं कहेंगे, बल्कि आप उसके सामने ऊंची आवाज से कलमा पढ़ेंगे और वो अगर कलमा पढ़ लेता है तो फिर आप खामोश हो जाए। उसके बाद अगर उसने कोई दुनिया की बात की है फिर आप दोबारा से कलमा कहलवाएं, फिर आप ऊंची आवाज से पढ़ें। फिर अगर आपने देखा कि उसने कोई दुनिया की बात की है और फिर आप उससे कलमा कहलवाएं इस तरह से कि आप ऊंची आवाज से पढ़ें ताकि वो सुन ले, अगर उसके ओंट हिल गए तो बस अब आप खामोश हो जाएं। अब उसके एक घंटे बाद अगर उसका विसाल हुआ है तो तब भी इसको कहा जाएगा कलमे की मौत है, इसलिए कि आखिरी लफ्ज इसकी जबान से क्या निकला, वो कलमा निकला। भले फौरी मौत ना आए, एक घंटे के बाद आए, चार घंटे के बाद आए, लेकिन आखिरी लफ्ज जो उसकी जबान से निकला हो वो क्या निकला हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। तो मेरा इस दोस्त और बुजुर्ग में अर्ज कर रहा था कि मां बाप की खिदमत पर यह दुनिया में नकद इनाम मिलते हैं, क्या अल्लाह तबारक तआला रिज्क में वसअत अता करता है, अल्लाह तबारक तआला उम्र में बरकत अता करता है। नंबर तीन, हारसा इब्ने नौमान का वाकया सुनाया कि जन्नत में उनकी कुरान पढ़ने की आवाज आई, किस बुनियाद पर, मां के साथ नेकी करने से। नंबर चार, अर्ज किया कि दुनिया की मुश्किलात और दुनिया के मसाइब और मुश्किल से मुश्किल फंसे हुए कामों से खुलासी हासिल होती है मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक से। और नंबर पांच, अर्ज किया कि मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक की वजह से आदमी के गुनाह माफ होते हैं, और अगर मां नहीं है तो फिर खाला के पास, खाला के साथ नेकी करे, बाप के साथ नेकी करे, बाप मौजूद नहीं है तो बाप का भाई चचा है उसके साथ हुस्ने सुलूक करे, इस हुस्ने सुलूक से क्या है, आदमी के दुनिया के गुनाह माफ होते हैं। और नंबर छह, मैंने अर्ज किया कि अल्लाह तबारक ताला हज मकबूल का सवाब अता करता है, मकबूल हज का इसे सवाब मिलता है। और नंबर सात, मैंने अर्ज किया कि अल्लाह तबारक तआला इसका खात्मा ईमान पर फरमाता है, बुरी मौत से, बुरे खात्मे से अल्लाह पाक इसे निजात अता करता है।
कलमे वाली ईमान, कलमे वाली मौत, ईमान वाली मौत इस शख्स को नसीब होती है जो माँ बाप के साथ उसने सलूक करे। तो ये फवायद दुनिया के हैं, आखरत के तो बड़े ही बड़े फ़ायदे हैं। इसलिए मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गों, इन अहादीस पर गौर करने की बात है और अपनी ज़िंदगी का मुहासबा करने की ज़रूरत है। जो जहाँ जहाँ कोताही कर रहा है उस कोताही का इजाला करे, और अगर माँ बाप दुनिया से रुखसत हो गए हैं तो उनके लिए इस्तिग़फ़ार और बख्शिश की दुआएं करता रहे। इतनी बख्शिश की दुआएं करे, इतनी बख्शिश की दुआएं करे जितना उन्होंने इसकी तरबियत की है, पाला पोसा है, नेक सलूक किया है, इतना उनके लिए दुआएं करें। सारे हुकूक अगर अदा कर दिए लेकिन अगर माँ बाप के साथ उसने माँ बाप के लिए दुआएं ना की तो क़यामत के दिन वो माँ बाप के फरमा बरदारों में नहीं उठाया जाएगा। अगर कोई कोताही हो गई दुनिया के अंदर लेकिन उनके मरने के बाद उनके लिए दुआएं करता रहा, बख्शिश और मगफरत की दुआएं इतनी की जितना सताया, जितना दिल दुखाया, इसके बदले में इतनी दुआएं की, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि क़यामत के दिन इसको माँ बाप के फरमा बरदारों में से उठाया जाएगा। अल्लाह तबारक तआला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए।